हेलो गाइस, ये देखो गेंदा का फूल है। ये देखो टमाटर है। ये सरसों का पेड़ है। ये फिर टमाटर है। फिर सरसों का पेड़ है। फिर ये देखो, फिर ये गेंदा का पेड़ है। ये फिर टमाटर का पेड़ है। फिर एक फ्लावर का पेड़ है। कौन सा फ्लावर है? रोज फ्लावर है, इसका नाम है टमाटर। इसका नाम है, फिर ये गेंदा है। फिर ये फ्लावर है। फिर ये एक फ्लावर है रोज। बाय गाइस।